और इसी बीच एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। जहरीले कफ सिरप से जुड़ी ये बड़ी खबर है। आरोपी शुभम ने खातों से निकाले थे 50 करोड़ रुपए। जो जानकारी मिल रही, कफ सिरप में नाम आने से पहले निकाला था कैश। 15 दिन पहले ही 50 करोड़ लेकर शुभम दुबई फरार हो गया था। अपने और परिवार के खातों में जमा किए थे करोड़ों और 4 नवंबर को शुभम को तस्करी में नामजद किया गया था। 5 नवंबर को पार्टनर गौरव और वरुण के साथ दुबई भागा था। तो देखिए, जहरीले कफ सिरप से ये जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। आरोपी शुभम ने खातों से 50 करोड़ रुपए निकाले थे। कफ सिरप में नाम आने से पहले कैश निकाला था